friends, I am Gagan. Today I will teach you environmental studies of standard 3. In the previous class, we have already discussed, we have completed only chapter 3. And today, we shall discuss about matter and materials, which is chapter number 11. Chapter number 11. जो हम लोग मैटर एंड मटेरियल्स के बारे में हम पढ़ेंगे. सो इन दिस चैप्टर यू कैन लर्न अबाउट व्हाट इज मैटर, ओके, एंड हाउ मेनी फॉर्म्स आर देयर ऑफ वाटर, एंड चेंज ऑफ स्टेट ऑफ वाटर, मटेरियल्स लाइक नेचुरल और मैनमेड मटेरियल्स एंड प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल्स. All these things you can learn in this chapter. Okay, student. So, every day we see variety of things around us. Student, in our surroundings we see different type of things, like living things, non-living things, and natural things also. Yes or no? In the previous class, I have already told you that living things, those who have life, they are called living things, and non-living things, those who have no life, they are non-living things. Okay? So, we see different types of natural things, man-made things, and some other things. So, they differ in size, shape, color, and many other things. Okay? और ये जो things हम लोग देखते हैं, ये अपना shape, size में, color में, सब अलग अलग होते हैं. Okay? जैसे for example, हम लोग we see different type of plants in our surroundings. हम बहुत प्रकार का plants देखने को मिलता है, बाहर में बहुत सारा plants देखते हैं. जितना भी प्लांट देखते हैं वो इक्वल थोड़े ना होते हैं भैया. ऑल आर नॉट इक्वल प्लांट्स, उनके सब इक्वल नहीं होते. कोई स्मॉल होता है, कोई बिग ट्री होता है, हाँ, सब अलग अलग है. शेप, साइज में, कलर में सबका अलग अलग होता है. ओके, सो दीज आर डिफर इन शेप, साइज एंड कलर्स एंड मेनी अदर थिंग्स. ओके, बट देर आर सम कॉमन फीचर्स दैट आर शेयर्ड बाय ऑल थिंग्स. तो कुछ स्मॉल फीचर्स है जो कि शेयर किया जा सकता है. ओके, थिंग्स अराउंड अस आर मेड ऑफ डिफरेंट मटेरियल्स. हम जितने भी थिंग्स देख रहे हैं, ठीक है, जैसे चेयर, टेबल, वॉच, जितना भी चीजें हम लोग देख रहे हैं वो सब डिफरेंट है, ठीक है, यानी कि सब अलग अलग होते हैं, कुछ भी इक्वल नहीं होता. सम कॉमन मेटेरियल्स यूज टू मेक थिंग्स आर, कुछ कॉमन मेटेरियल्स है. कॉमन मेटेरियल्स में जो आते हैं स्टूडेंट, उसमें से मेटल, वुड, प्लास्टिक, क्लॉथ, क्ले, ग्लास, ये सब हमारा कॉमन मेटेरियल्स, ठीक है, कॉमन मेटेरियल्स. कॉमन मेटेरियल्स में कुछ एग्जाम्पल भी बता रहा हूं, मेटल, ओके, देन कूट एंड प्लास्टिक, देन क्लॉथ, क्ले, ग्लास, सैंड एंड पेपर, सैंड एंड पेपर. ओके, सो दीज आर द कॉमन मटेरियल्स व्हिच आर डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर. सब अलग अलग तरह के होते हैं, जैसे मेटल, वुड, प्लास्टिक, क्लॉथ, क्ले, ग्लास,
sand and paper. Okay, these are the common materials. Yes sir, common materials में आते हैं. Materials में जानते हो तो वस्तु जिसको बोलते हैं हम लोग. ठीक है, तो ये metallic materials है, then coating materials है, अगर इसको बोलते हैं plastic, then cloth, clay, glass, sand and paper. ठीक है, ये सब common materials है. Anything which has mass and occupies space is called matter. So student, matter किसको बोलते हैं? Matter जो है, ये क्वेश्चन आ जाएगा कि what is matter? What is matter आंसर क्या लिखोगे? आंसर होगा तुम्हारा anything which has mass and which has mass and occupy space is called matter. Okay, what is matter? Matter means anything which has mass and occupy space, जिसमें ढेर सारा space होते हैं. ठीक है, वही है matter. So okay, so what is matter? Matter means anything which has mass and occupies space is called matter. For example, I want to say that air and water. Example में आता है हमारा air and water. Okay, so matter includes both living and non-living things. इसमें living things और non-living things भी होते हैं. ठीक है, then states of matter. Next हमारा state of matter. States of matter. State of matter means matters exist in three different form of states. इसका three to forms होते हैं. ठीक है, and they are solid, liquid and gas. How many states? यानी कितने states हैं? Three states or three forms. First one is solid. Second है तुम्हारा liquid. Then आने तुम्हारा gas. Okay. तो matter exists in three different forms or state. They are solid, liquid and gas. Okay, different materials are grouped under different states on the basis of their qualities. So ये जो solid है, solid कौन सा form है? Water का, ice, जैसे बर्फ. ठीक है, solid में आता है जैसे anything that has fixed shape and size, जिसका fixed shape होता है and size होता है, उसको हम क्या बोलते हैं? Solid बोलते हैं. जैसे for example ice cream solid में आता है. ठीक है, then it can neither change its shapes nor can flow. इसका shape और size में change नहीं होता उसका, solid का. ठीक है, ये जो solid जो है इसका shape and size चेंज नहीं होता. ठीक है, एंड इट कैन नाइदर चेंज इट्स सेल्फ और कैन फ्लो. ये फ्लो भी नहीं कर सकता, जैसे वाटर जैसे फ्लो भी नहीं कर सकता ये. ठीक है,
then table, chair, pen, pencil, floor, etc. are also solids. और भी कुछ एग्जाम्पल है सॉलिड्स का. सॉलिड्स का हम कुछ एग्जाम्पल आते हैं कि जिनमें से टेबल ये भी सॉलिड में आते हैं. देन चेयर, टेबल, चेयर, देन पेन, देन पेंसिल, पेंसिल, देन फ्लोर. So, solid का second size यानी कि fixed नहीं होता. And उसका जो example है जैसे table, chair, pen, pencil and floor, ये सब एक ही solid में आते हैं. So, then next है तुम्हारा liquid. Liquid में क्या है? Liquid क्या है? Second है हमारा liquid. लिक्विड जो है एनीथिंग दैट डज नॉट हैव ए फिक्स्ड शेल, जिसका फिक्स्ड शेल नहीं होता एंड साइज नहीं होता एंड कैन फ्लो इजीली, और ये इजीली फ्लो कर सकता है, ठीक है, इज कॉल्ड लिक्विड. उसको हम क्या बोलते हैं? लिक्विड बोलते हैं. वन सेकेंड, आई वांट टू टेल यू दैट एनीथिंग दैट डज नॉट हैव ए फिक्स्ड शेल एंड साइज, यानी कि इसका फिक्स्ड शेप और साइज नहीं होता लेकिन सॉलिड. डिफरेंट क्या है देखो, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन सॉलिड एंड लिक्विड? इसमें शेप एंड साइज होते हैं, ठीक है, लेकिन फिक्स होते हैं शेप और साइज सॉलिड का. बट इन लिक्विड, लिक्विड में शेप और साइज फिक्स नहीं होता, बट इट कैन फ्लो इजीली, ये इजीली फ्लो कर सकता है, ठीक है. ये है डिफरेंस बिटवीन सॉलिड एंड लिक्विड का. सो इट इज कॉल्ड लिक्विड, और उसको हम लोग क्या बोलते हैं? लिक्विड बोलते हैं, ठीक है. तो एनीथिंग दैट डज नॉट हैव ए फिक्स्ड शेप एंड साइज एंड कैन इजीली फ्लो और फ्लो इजीली, दैट इज कॉल्ड लिक्विड. ओके, फॉर एग्जाम्पल लिक्विड का मैं कुछ एग्जाम्पल्स बता रहा हूं. ओके, वाटर, ओके, देन मिल्क, then fruit juice, then oil. Okay, these are the examples of liquid. Water, पानी जिसको बोलते हैं, milk, दूध, then fruit juice, juice जो हम लोग पीते हैं, and oil, तेल जिसको बोलते हैं हम लोग, ठीक है. इसका यानी कि क्वांटिटी यानी कि वेट तो रहता है, ठीक है, लेकिन इसका शेप और साइज फिक्स नहीं होता. सो वाटर, मिल्क, फ्रूट जूस एंड ऑयल, दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ लिक्विड. ओके, दे डू नॉट हैव ए डेफिनेट साइज एंड दे टेक द शेप ऑफ द कंटेनर दे आर कीप्ड इन. दे डू नॉट हैव ए डेफिनेट साइज, इसका कुछ साइज नहीं होता, ठीक है, एंड दे टेक द शेप ऑफ द कंटेनर. जैसे हम लोग फॉर एग्जाम्पल जैसे वाटर का हम लोग बटल में रखते हैं कि उसका कोई साइज रहता है क्या? पानी का साइज नहीं रहता है, ठीक है, वो कहीं भी फ्लो हो सकता है. दे कैन बी पोर्ड एंड स्पिल्ड वाइल ए सॉलिड कैन नॉट. जैसे इसको हम लोग पोर कर सकते हैं बट सॉलिड को हम लोग पोर नहीं कर सकते, ठीक है. देन नेक्स्ट यानी कि थर्ड है तुम्हारा गैस. गैस क्या है? ये जो गैस है, ये गैस इज मैटर दैट हैज नो शेप और साइज. ये जो गैस है, गैस का भी शेप और साइज नहीं होता. ओके, एंड इट फिल्स ऑल अवेलेबल स्पेस. ये कहीं पर भी फिलअप हो सकता है गैस, ठीक है. गैसेस कैन नॉट बी सीन, और ये गैस जो है उसको हम लोग देख नहीं सकते. ओके, वी कैन नॉट सी द गैसेस, वी कैन फील देम एंड इवन स्मेल सम ऑफ देम,
और कुछ ऐसे गैस है जो हम लोग यानी सूंघ कर महसूस कर सकते हैं. ओके, वी कैन फील टू स्मेल सम गैसेस बट वी कैन नॉट सी द गैस, यानी कि गैस को हम लोग देख नहीं सकते. ठीक है, और इसका शेप और साइज नहीं होते हैं. ठीक है, आवर एटमोस्फियर इज ऑल्सो मेड ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ गैसेस. एटमोस्फियर मतलब स्टूडेंट वायुमंडल जिसको बोलते हैं हम लोग, इसमें बहुत सारा गैसेस देखने को मिलता है, जैसे ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड. ठीक है, देन और भी बहुत सारे गैसेस हैं, जैसे हम लोग एट द टाइम ऑफ वी ब्रीद इन एट द टाइम वी टेक ऑक्सीजन गैस एंड वी ब्रीद आउट कार्बन डाइऑक्साइड. ठीक है, तो आवर एटमोस्फेयर इज ऑल्सो मेड ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ गैसेस. इसमें बहुत प्रकार का गैसेस बनता है, बहुत प्रकार का गैस है इसमें. देन चेंज ऑफ स्टेट, नेक्स्ट हमारा चेंज ऑफ स्टेट. चेंज ऑफ स्टेट चेंज ऑफ स्टेट मीन्स मैटर कैन चेंज फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर. This is called change of state of matter. ये जो matter जो है it can change from one form to another, यानी कि एक form से दूसरा form में इसको हम क्या कर सकते हैं, change कर सकते हैं. ठीक है, and this is called change of state of matter. इसको change of state of matter बोला जाता है. For example, water exists as solid. वाटर को हम लोग यानी सॉलिड में चेंज कर सकते हैं बाद में, जैसे फ्रीजिंग करके. हाँ कि नहीं, तो वाटर से सॉलिड चेंज हुआ कि नहीं, पहले वाटर था फिर सॉलिड हो गया, अब सॉलिड को फिर चेंज करके वाटर बना सकते हैं. तो वी कैन चेंज इट फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर फॉर्म, यानी कि एक फॉर्म से दूसरा फॉर्म हम इसको बना सकते हैं. ओके, देन लिक्विड एंड गैस वी कैन चेंज वाटर फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर. देन नेक्स्ट हमारा चेंज ऑफ स्टेट्स ऑफ वाटर. चेंज ऑफ स्टेट्स ऑफ वाटर चेंज ऑफ स्टेट्स ऑफ वाटर. ओके, तो नेक्स्ट हमारा चेंज ऑफ स्टेट्स ऑफ वाटर. In solid state, water exists in the form of ice. जैसे solid state में हम लोग क्या करते हैं, इसको हम लोग change कर सकते हैं. ठीक है, water जैसे water से solid बनता है, water से हम लोग इसको change करके solid बना सकते हैं. ठीक है, snow and frost in liquid state it exists at water only. Snow is the gaseous state of water. अब जो स्टेम जो है स्टीम, यह तुम्हारा gaseous state है, इसका water का यानी पानी का स्टीम. ठीक है, ये गैसियस स्टेट से यानी स्टीम बनता है. जैसे द प्रोसेस ऑफ चेंज ऑफ सॉलिड, जो प्रोसेस है, द प्रोसेस ऑफ चेंज ऑफ सॉलिड, सॉलिड का जो
सॉलिड जिसको हम लोग आइस बोलते हैं ओके इनटू लिक्विड यानी कि लिक्विड बनाने के लिए जैसे वाटर दैट इज कॉल्ड मेल्टिंग उसको हम लोग मेल्टिंग बोलते हैं इसको द प्रोसेस ऑफ चेंजेस ऑफ सॉलिड इनटू लिक्विड इज कॉल्ड मेल्टिंग वन सेकेंड लिसन टू स्टूडेंट दैट व्हाट इज मेल्टिंग आगे क्वेश्चन भी आ जाएगा तो तुम लोग क्या लिखोगे द प्रोसेस ऑफ चेंज ऑफ सॉलिड इनटू लिक्विड यानी कि सॉलिड से लिक्विड जो चेंज होता है उसको हम क्या बोलते हैं मेल्टिंग बोलते हैं देन द प्रोसेस ऑफ चेंज ऑफ लिक्विड इनटू सॉलिड जैसे लिक्विड यानी कि वाटर से यानी कि पानी से आइस बनता है यानी कि इनटू सॉलिड उसको हम क्या बोलते हैं फ्रीजिंग बोलते हैं ठीक है जैसे बर्फ को हम लोग यानी कि पानी में बदलते हैं उसको हम लोग मेल्टिंग बोलते हैं देन वाटर यानी कि लिक्विड को सॉलिड में जब चेंज करते हैं हम उसको फ्रीजिंग बोलते हैं देन द प्रोसेस ऑफ चेंज ऑफ ए लिक्विड जिसको हम लोग वाटर बोलते हैं इनटू गैस और स्टीम इज कॉल्ड इवापोरेशन इवापोरेशन किसको बोलते हैं द प्रोसेस ऑफ चेंज ऑफ ए लिक्विड इनटू ए गैस जब चेंज होकर ये गैस बनता है उसको हम लोग स्टीम बोलते हैं और इसको इवापोरेशन बोलते हैं देन द प्रोसेस ऑफ चेंज ऑफ ए गैस गैस का चेंज होना स्टीम इनटू लिक्विड लिक्विड में चेंज होना और वाटर में चेंज होना दैट इज कॉल्ड कंडेंसेशन ओके कंडेंसेशन बोलते हैं उसको तो दिस आर थ्री रिमेंबरिंग पॉइंट्स वन सेकंड आई वांट टू टेल यू दैट मेल्टिंग द प्रोसेस ऑफ चेंज ऑफ सॉलिड इनटू लिक्विड इज कॉल्ड मेल्टिंग एंड द प्रोसेस ऑफ चेंज ऑफ लिक्विड इनटू ए सॉलिड is called freezing and the process of change of a liquid into a gas is called evaporation then the process of change of a gas into a liquid is called condensation ठीक है then next है तुम्हारा natural and man-made materials next chapter है तुम्हारा natural जिसको हम लोग प्राकृतिक बोलते हैं एंड मैन मेड यानी कि मनुष्य को जिसको हम लोग मनुष्य ने बनाया है जिसको जिस वस्तु को यानी कि मनुष्य ने बनाया है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे तो नेचुरल एंड मैन मेड मेटेरियल्स स्टूडेंट नेचुरल मतलब प्राकृतिक जिसको होते हैं मैन मेड मतलब जो जिसको मनुष्य ने बनाया है ठीक है तो मेटेरियल्स लाइक मेटल वुड सैंड एंड क्ले आर फाउंड इन नेचर नेचुरल जो है बहुत सारा ऐसे नेचुरल यानी कि मेटेरियल्स देखने को मिलता है तो उसमें से कुछ एग्जांपल्स है मेटल नेचुरल का मेटल देन वुड देन सैंड एंड क्ले ओके ये सब नेचुरल ठीक है मेटल वुड लकड़ी सैंड रेत क्ले कीचड़ जिसको बोलते हैं ये सब जितने भी देख रहे हो मेटल वुड सैंड एंड क्ले दी जाती नेचुरल एंड दीज आर कॉल्ड नेचुरल मटेरियल्स इसको हम लोग नेचुरल मटेरियल्स बोलते हैं पीपल एंड मशीन्स हैव नॉट मेड नेचुरल मटेरियल्स पीपल एंड मशीन्स पीपल मतलब हम लोग एंड मशीन्स बहुत सारा मशीन्स है कि नहीं तो ये नेचुरल मटेरियल्स में नहीं आता क्योंकि नेचुरल मटेरियल्स नहीं है ठीक है मटेरियल्स लाइक ग्लास प्लास्टिक एंड पेपर आर मेड बाय पीपल और मशीन्स तो
materials like glass, then plastic, then paper. Okay, ये glass है, plastic है, paper है, and और भी बहुत सारा materials है जो कि man made है, ठीक है, यानी कि जिसको मनुष्य ने बनाया है, ठीक है, and machines को भी ये भी man made में आता है, ठीक है, ये सब man made materials है, these materials are not naturals, यानी कि ये naturals नहीं है, ठीक है, different समझ में आ रहा है, ये natural materials में आता है, metal, wood, sand, clay, but ये जो glass, plastic, paper, machines, ये man made में आता है, ये natural नहीं है, इसको प्रकृति ने बनाया है, but इसको प्रकृति ने नहीं बनाया है, ठीक है, इसको मनुष्य ने बनाया है, glass, plastic, paper, machines. तो ये है different, यानी कि natural man made materials का. So they are called manufactured or man-made materials. So man-made materials are not found in nature. So यह तुम्हारा man-made में और भी बहुत सारे examples आते हैं, जैसे chair, table, furniture, ठीक है, fan, TV, कुला बहुत सारा examples हैं जो कि man-made materials हैं, जिसको मनुष्य के पूर्व ध्यान की वस्तु होते हैं हम लोग. और ये जो पेपर जो है, ये मशीन मेक्स पेपर फ्रॉम वुड पल्प, तो ये पेपर जो बनता है ये मशीन से बनता है, ठीक है, एंड मशीन मेक ग्लास फ्रॉम सोडा सैट एंड लाइम. ये जो ग्लास जो बनता है, ग्लास किस किस चीज को लेकर बनता है, ये सोडा सैट एंड लाइम, ठीक है, तो ये तुम्हारा मैनमेड मटेरियल्स, यानी ये तुम्हारा नेचुरल मटेरियल्स. देन प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल्स, प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल्स क्या है, प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल्स, प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल्स, द प्रॉपर्टीज ऑफ एन ऑब्जेक्ट टेल अस समथिंग अबाउट इट, कलर, शेप, साइज एंड एटसेट्रा आर सम प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल्स. प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल्स में क्या क्या आता है, इसको हम लोग बोलते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल्स, it contains color, shape and size, okay, and different materials may have different color, shape and size, all these the properties of materials. जैसे हर वस्तु का, यानी कि हर materials का, चाहे वो natural हो या man-made हो या कुछ भी हो, ठीक है, तो वो क्या होता है, उसका जो shape और size और color में सब अलग अलग, ठीक है, चाहे नेचुरल हो या मैन मेड हो या कोई भी मटेरियल, यानी कि वस्तु, वो सब शेप, साइज, कलर सब अलग अलग होते हैं. ओके, तो ये है तुम्हारा प्रॉपर्टीज ऑफ मटेरियल्स. सो ऑल द मटेरियल्स इन द वर्ल्ड हैव टू कॉमन प्रॉपर्टीज, दो कॉमन प्रॉपर्टीज होता है जितना भी वस्तु है. ऑल मटेरियल्स हैव वेट, जितना भी मटेरियल यानी कि वस्तु है सबका वेट यानी कि वजन रहता है. एंड दे टेक अप स्पेस, उनके लिए स्पेस यानी कि जगह की जरूरत पड़ता है. कि वो ऑक्यूपाई स्पेस ऑन योर डेस्क, जैसे हम एक बुक रखने के लिए हम वो कहाँ पे रखते हैं, टेबल में रखते हैं, टेबल में जब रखते हैं वो कवर अप करता है कि स्पेस यानी कि जगह, बुक रखने के लिए जगह जरूरत है ना, जरूरत पड़ता है ना. तो डिफरेंट मटेरियल्स में है डिफरेंट कलर एंड
the other things around you also take up space. So all the materials in the world have two common properties. All materials are wet, they take up space, and a book occupies space on your desk. All the other things around you also take up space. Okay? So, once again, I want to remind you that some remembering points, that anything which has mass and occupies space is called matter, and matter exists in three different states. Those are solid, liquid and gas, and materials found in nature are natural materials which we see around us. That means jitna bhi sab dekhte hain wo thode na sab materials yani ki natural thing mein aata hai ki natural materials. No, so materials made by people or machines are called manufactured materials, जिसको हम लोग मैन मेड मटेरियल्स बोलते हैं, जो कि मनुष्य पूछा है यानी कि मनुष्य ने इसको बनाया है, जिसको मशीन ने बनाया है. ऑल मटेरियल्स हैव वेट एंड टेक ऑफ स्पेस. जितना भी मटेरियल्स हैं जो वस्तु है उनके लिए यानी कि उनका वजन होता है, वेट होता है, एंड उसके लिए स्पेस चाहिए होता है. दीज आर दी रिमेम्बरिंग पॉइंट. ओके, स्टूडेंट, सो चैप्टर नंबर 11 वी आर डिस्कसिंग अबाउट मैटर एंड मटेरियल्स. समझ में आया होगा मैटर क्या है, मटेरियल्स क्या है. ओके, सो ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है और इसका जो क्वेश्चन आंसर है आप लोगों को पीडीएफ में मिल जाएगा. लास्टली मैं रिक्वेस्ट करता हूँ सारे बच्चे यानी सारे स्टूडेंट को, कोरोना फैलते यानी कि बहुत सारा फैलते जा रहा है अभी उड़ीसा में भी, ठीक है, इसीलिए अभी नेसेसरी काम नहीं है तो घर से बाहर मत निकलना, घर में ही रहना. बी सेफ. ओके, थैंक यू.